किसने छेड़ा मेरी बहन को? क्या झंड लाइफ है यार, स्कूल के बच्चे बोलेंगे अब हमें। ओए मोगली, चल दफा हो जा इत्थों। चल निकल। सर मैं बताता हूँ, टोटल 4 लोग थे, लंच के बाद चले गए। लोकेश, संजीव, करण, डिम्पी। सर कल आप प्लीज फिर आएंगे, वो लोग आपको यहीं मिलेंगे।